मतलब अगर मैच के स्कोर कार्ड में आपको बताऊं, ये मैच मेरे हिसाब से इंडिया का मैच था सुपर ओवर जाने से पहले भी। 194 में 15 गेंद में 38 रन वैभव सूर्यवंशी ने ठोके थे और 23 पर 44 प्रियांश आर्या ने। 194 आप चेस करने जा रहे हो और 3 ओवर में आपके 53 रन है। आप एक्सपेक्ट करते हो कि आप मैच जीत जाओगे। आपके 14 ओवर 5 गेंद में 150 रन और आखिरी के 5 ओवर में आप 42 रन नहीं बना पा रहे यार।